दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ चलते रहता है। कैसे दूर करो ओवर थिंकिंग को? अरे बबुआ, ओवर थिंकिंग दूर करने के लिए अपने दिमाग को फ्लाइट मोड में डालना होगा। है फ्लाइट मोड? दिमाग को फ्लाइट मोड में कैसे डालेंगे नेताजी? बहुत ही आसान तरीका है। आपके घर में हथौड़ा तो होगा? हाँ नेताजी, हथौड़ा तो है। हाँ तो हथौड़ा को उठाइए और अपने सर पर दे मारिए। है हथौड़ा सर पे मारने से ओवर थिंकिंग दूर कैसे होगा नेताजी? क्यों नहीं होगा बताइए? जब सर पर हथौड़ा लगेगा तो सारा सोचने का शक्ति अपने आप खत्म हो जाएगा, और जब किसी इंसान में सोचने का शक्ति ही नहीं बचेगा तो ओवर थिंकिंग भी अपने आप गायब हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।